भाइयों बहनों, क्या आपने कभी किसी ऐसे मंदिर के बारे में सुना है जहाँ का शिवलिंग आज भी 5 टुकड़ों में टूटा हुआ है? एक ऐसा रहस्यमय स्थान जहाँ इंसानों की गलती पर भी महादेव का साक्षात चमत्कार देखने को मिला। ये कहानी है पुणे के घने जंगलों में छिपे प्राचीन बाणेश्वर महादेव की। सदियों पुरानी बात है। भगुकाल के इंदौर के महान राजा मल्हार राव होलकर पुणे की इन बेहद घने और शांत जंगलों में शिकार करने निकले थे। चारों तरफ सन्नाटा था। तभी अचानक राजा की नजर एक बेहद सुंदर और चमकीले हिरन पर पड़ी। राजा ने बिना एक पल गवाए अपनी कमान खींची और एक तीखा अचूक बाण उस हिरन की तरफ छोड़ दिया। बाण सनसनाती हुई हवा को चीरता हुआ सीधा निशाने पर जा लगा। लेकिन तभी पूरे जंगल में एक ऐसी भयानक और दर्दनाक गूंज उठी कि राजा का दिल कांप गया। वो हिरन हवा में गायब हो चुका था। घबराए हुए राजा जब भागते हुए उस जगह पर पहुंचे तो वहां का मंजर देखकर उनके पैरों तले जमीन खिसक गई। वहां कोई हिरन नहीं था भैया, बल्कि राजा का वो नुकीला तीर जमीन में धसे एक प्राकृतिक पत्थर के ठीक सीने को चीर चुका था। और सबसे हैरान कर देने वाली बात जानते हो क्या थी? उस बेजान पत्थर से इंसानों की तरह लाल खौलता हुआ ताजा खून बह रहा था। वो कोई साधारण पत्थर नहीं था, वो साक्षात छुपा हुआ शिवलिंग था। ये देखते ही राजा मल्हार राव होलकर अपनी घुटनों पर गिर पड़ी। अनजाने में हुए इस महापाप के डर से उनकी आत्मा कांप उठी। अपनी आंखों में आंसू लिए उन्होंने रोते हुए उस तीर को शिवलिंग से बाहर खींचने की कोशिश की। लेकिन जैसे ही उन्होंने बल लगाया, वो पावन शिवलिंग कड़ाक की आवाज के साथ 5 टुकड़ों में टूट गया। राजा का रो रो कर बुरा हाल था। वो महादेव से अपने प्राणों की भीख मांग रहे थे। तभी उनकी सच्ची कसम और गहरी पछतावे को देखकर भोलेनाथ वहां एक दिव्य प्रकाश के रूप में प्रकट हुए। महादेव ने मुस्कुराते हुए राजा को माफ किया और कहा, राजन, यहाँ तुम्हारा बाण लगा है, इसलिए आज से ये स्थान बाणेश्वर कहलाएगा। आज भी बाणेश्वर मंदिर में वो 5 टुकड़ों में बटा शिवलिंग मौजूद है और जिस दरार से खून बहा था वहां से आज भी चमत्कारी पवित्र जल बहता है। ये धाम सिखाता है कि अगर पछतावा सच्चा हो तो महादेव हर पाप क्षमा कर देते हैं। तो भक्तों, कमेंट्स में हर हर महादेव लिखना मत भूलना और ऐसी ही और अद्भुत कहानियों के लिए चैनल को तुरंत लाइक और सब्सक्राइब कर दो भैया। हर हर महादेव।